गाइस आपने इस व्लॉग का फर्स्ट पार्ट तो देख लिया होगा, अभी नेक्स्ट पार्ट है, देख लो। तो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बढ़िया होगे। तो नेक्स्ट पार्ट इसका आ गया है जो पेंडिंग में था। अब इस पार्ट में देखो क्या क्या बढ़िया मज़ेदार वीडियो है। पूरी वीडियो को एंजॉय करो, बढ़िया मौज। स्मार्ट मिस्त्री फोन है ये खड़े, ये भाई है तो सबसे ज्यादा स्मार्ट ये है। बाकी सब भाई के दुकान में लग गया एक ऐसा लिखा है। पहले नहीं थे भैया, आपकी दुकान बाबा आए हो क्या? पहले कहीं और कर रहे हैं, गाँव में थे। जाओ तो कैमरे में बोलो भाई, यहाँ खड़े हो गए, यहाँ खड़े होकर कैमरे में बोलो यार। जैसे वो आवाज तो आ रही है। भाई वो ऐसे फंस रहा था तुम्हारी घर बना ली ₹30। हाँ, पीछे वाला कौन डालते हैं? 30 रुपए की कहाँ थे? 30 रुपए तो खरीद ही रहा है। प्रदीप है, ओ प्रदीप है, प्रदीप है, रबर 30 रुपए की आती है भाई, बता दी 30 बताओ यार, 30 रुपए की आती है अगर ये सर्विस का आऊंगा ना हाँ, तो एक रबड़ का पैकेट ही ले आऊंगा कि मेरा कोई सी का खराब हो फिर तो सही। शाम वो बनाया तो सफाई में से लगा लेते ये करिए फूल ये जो बन तो जब गई यहाँ फाइनेंस करो करो पानी पिला भाई का सर गर्म हो गया उस्ताद। तो तू पानी लिया भाई के लिए पहले करोगे मुंह में मारो बकचोदी मत कर, ठीक है? ओ यार सर्विस तो करवा दो यार, पैसे है अरे मेरा ऑनलाइन मंगा लेंगे। ठीक मेरा बैटरी दर्द हो रहा है पूरा शरीर, बैंक बैलेंस बचेगा मेरे मेरा बैटरी पूरे दिन रात में बैंक बैलेंस बचेगा उस्ताद, ऑनलाइन मंगा लेंगे 500-700 जितना खर्चा आएगा सैलरी आ रही है क्योंकि अपनी साइड है शरीर दर्द नहीं होता, माता हैंग करता है टंकी चेंज करवा ये पूरे शरीर दर्द कर रहे हैं। जैसे अभी फंस गया नहीं बचेगा भाई, वो तो लवड़ी इसको पाना तो दे जाओ प्रदीप अगला टायर भी निकल गया अपना। अब क्या लगा ये तो निकली रहने दो, बाद में लगा देना यार, वहीं गई के कहीं हो गया निकलेगा, फिर डाल दूंगा निकलेगी तो इसको बड़ी फूली नहीं मार चाहिए। और नई बाइक का यही तो फायदा हो, बार बार कमल के कौन से देख सकता है। रेट कितने का है भाई? 100 कितने का है? वाले 200 के अगला टायर भी खुल गया, आप देखते क्या होता है अगले टायर में आगे चल के। होता हूँ एक टायर का पीछे कपड़ा देना यार, भूतने गया क्या ऊपर? निकल लो यार। क्या हो गया भाई, जब भी तो आया हूँ मैं इसको लेके, इसमें चीज में डाल जी पे
चाहे इंस्टाग्राम पे चाहे फेसबुक पे चाहे यूट्यूब पे भी एक गलत लीजिए भाई। आजा वो डियाल इसे सुना दे ना किसे तुझे। अरे हम नहीं कहने वो मतलब ये भाई की एक बार हंसी चेक करो गाइस, देखो कैसे हंसते हैं भाई यार, ये हंसना मत कोई सभी। फोन मिलेगी आराम का सुन। इस भाई के दांत देख। अच्छा बेटा भैया चलेगा पे नोट की लग जाती ना तो पूरा दिन लगती रहती। बोलो जुआ केसरी। देखो भाई के दांत। प्रतीक जी थोड़ा पकड़ के नीचे पकड़ के रखे यार, बार बार नीचे आ रही है। चूल्हा उला कवाली को बेच दिया के चूल्हा दानी लगी दानी दानिश दानिश ये गांजा पी किसकी है निकल रहा है अंजलि कह रही है। कोई दिक्कत नहीं होती यार, ये तो भाई आप लोग बंदे कोई आते हैं, तो बोलोगे भाई कोई दिक्कत नहीं है, हम तो जल्दी कैसा बोलना है। इसका तो ठीक होगा रबर डूबर, मेरा भरोसा बनना चाहिए। सही है बहन जी, रबर नहीं होती कैंसर नहीं। बताओ भाई कितने गेयर होते हैं? जितना अंगा लगाएगा उतने गेयर होते हैं भाई। क्या किया जाए इसका? तोड़ के लेगा, तोड़ दे तोड़ दे क्या तोड़ दो? अरे तोड़ नहीं जोड़ दो, ज्यादा सुनाई देगा इसको। फुल हो जा तुम जो रन तो खराब नहीं होगा भाई। बहुत टाइम लग रहा है गाइस इसमें ही। खराब हो जाता है ना पानी में, वैसे प्रेशर वाला पानी रहेगा तो फिर इसका पानी लेके आ। रेती बैटरी मर गई थी, जाम भी हो रहा है टायर के ज्यादा टाइट हो गया ब्रेक। अच्छा देख ये गाना लगाएगा ना अपनी रील पे तो सही लगेगा। देख ये वाले यहाँ से। कौन सा गाना है? इसका कौन सा गाना भाई? हांडिक सिंह का गाना भाई ये। किसका है गाना है वो नया बता। किसका है? हांडिक सिंह का भाई ये अंडिक्शन का है, कहाँ है ये भाई अंडिक्शन है। आड़ी सिंह है। अरे अपना सब्सक्राइबर आ गया है, मत्था खराब कर रहा है। अंडिक्शन कह रहा है इसको, आड़ी सिंह को। देख लो गाइस आज की जनरेशन। अभी तक भाई हुआ नहीं है इसका काम, तो थोड़ा वेट करते हैं फिर आपको दिखाते हैं। गाड़ी आ चुकी है, बिलानो गाड़ी काम नहीं हो पाया, लेट हो गया, नंबर पीछे आ गया हमारा। से पहले एक स्प्लेंडर में आता मार दिया हमने। सॉरी बोल दे भाई गाइस को, सॉरी गाइस लेट हो गए थोड़ा। अभी देखना गाइस इसका न्यू लुक दिखाते हैं, जल्दी चेकआउट कराते हैं इसका अपनी रानी का न्यू लुक। अभी तो देख लो ऐसी है हरियाणा चील। अभी तक नहीं हुआ गाइस, थक गए बैठे बैठे। हो रहा है इसका काम, ये भी लगी पड़ी हैं, ये भी लगी पड़ी हैं, बहुत लेट करते हैं यहाँ पे। ये सर्विस होने जा रही है, सर्विस हो रही है, धुल रही है अब ये। बहुत टाइम लग गया इनने, भैया ने लगा दिया है। देखो
भाई नहीं क्या हुआ? ये देखो भाई अब सरफ लग रहा है। क्या हो गया? बच्चे गलती करेंगे तो पिटेंगे ही। पर तू मन ना करा कर गलती ना रो, ये तेरे को पता है ना। ऑयल दे देना लोग के लिए, देख कितनी जल्दी चुप हो गए। लोग के बारे में भी डाल रहा हल्दी को लगो, वो वहां लगो, चला दो एक बारी, चला दियो। भाई ने अपना हथियार उठाया और ये मार दिया गाड़ी। गाड़ी में टाइम लगता है यार, है ना? अरे चला दो मोटर है, और सुनी नहीं भाई ने अभी तक। चला दो। दूसरी लगवा दी। अभी हो रहा है साफ। अभी हो रही है गाइस, तो थोड़ा सपोर्ट करो, चैनल को प्रमोट करवाओ भाई भाई, थोड़ा तो सपोर्ट करो गाइस। मैं यार इतनी मेहनत करके तुम्हारे लिए वीडियो बनाता हूँ, तुम यार सपोर्ट नहीं करते। सपोर्ट करो भाई को, तुम्हारा ही भाई है। तो अंकल धुल गई है? धुल गई है भाई, धुल गई हो गई। अभी भाई धो रहे हैं इस पे, पानी से मारना हो गया। क्या लग रहा है? हल्की हल्की बुद्ध वाली बारिश आ गई। वही हो रहा भाई। पे सरफ मरवा दो, सरफ का कपड़ा मरवा दो, गंदा रहेगा भाई। कहाँ पर बताओ? ये रहा ना भाई, ये देखो ना यार, ये रे फिर काला काला भाई, काला काला ये रह गया। अंकल फिर लगा रहे थे, काला काला रहा भाई, गाड़ी पूरी ओके दिखी थी ये। क्या हो गया अंकल? मैं खोल के कह रहे हैं धोने की, मतलब मेरे को पता नहीं था भाई। अच्छा पहले बता देते, पहले धुलवा देते अरे सीधा लेकर मार दिया भाई भैया। तो ये धुल गई, अब हटा रहे हैं भाई, अब क्या करेंगे आगे देखते हैं अगला कार्यक्रम क्या है, अगला एपिसोड। टाइम लगा दिया यार घना, इनने टाइम लगा दिया है धीरज। प्यार था ये भाई होगा। अब लग रही है ना सही, ना दोगली बिल्कुल। ये क्या हो गया? पानी भर गया शायद है। अरे पानी भर गया, देखियो हो जाएगा। तेल गिर रहा है अंकल। चालू कर दूं? मना कर रहे हैं भाई। अपने हिसाब से कर देंगे भाई की टाइम। चालू करेगा तुम्हारा सीटा नहीं, दोबारा रिप गंदा हो जाएगा। सही बोल रहा हाँ फिर तुम बोलोगे डाक वही रहे। हाँ सही है। होगी भाई पुलिस, अभी पुलिस रहना बाकी, अभी तो ये हो गया। सुने जो नंबर क्या हो गया गाइस? तो मुझे यार चालू में तुम हाथ रख के स्कूटी चालू थी, देखा ना टायर पे मारा पुलिस की।
गण मरी है आज से कौन मरी है और आगे के लोग वहां पर प्रभु berjalan मेरा संभो ये देखो गाइस, आधी सर्विस हुई है, आधी हमें करनी पड़ रही है। तो ये लुक आई है बाइक की। सब कुछ होने के बाद हम आए थे गाइस संडे विहार। अभी तुम्हें दुकान की फोटो दिखाते हैं बाहर से। तो दुकान ये है भाई, दुकान में भाई जल्दी आओ, बढ़िया सर्विस करता है भाई। इस वीडियो में तुम्हें क्या अच्छा लगा गाइस वो बताना मेरे को कमेंट करके, और ये भी बताना कि तुम वीडियो कहाँ कहाँ से देख रहे हो, मेरे को भी पता चले कि गाइस मेरी वीडियो कहाँ कहाँ जा रही है। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर दो और लाइक कमेंट शेयर दबा के कर दो। बाय बाय गाइस, बाय बाय।